distinguished members, colleagues, and all the partners and Seva International, my colleagues. So we have a 2 days program from yesterday and today. So just summarize some things in the discussed in different sessions. The first session was a panel discussion. Then the inaugural session with CM of Uttarakhand, Honorable CM. So first session, hello. This was the panel discussion, first panel discussion. In the panel discussion, Sri Indu Kumar Pandeji was the chairperson of the panel discussion. And then Amar Kumar Jain, additional director of IIP, Sri Brijmohan Singh Rathod, IC Mode, and Sri Bharat Junjunwalaji, environmentalist. So all the dignitaries were in the panel discussion. It was a discussion mostly on SDG, how to adopt SDG in Himalayan region. So Mr. Uttam Sinha was stated on how to localize the SDG goals when we adopt only state approach, but also taking into effect the local population, their knowledge systems. He articulated, we have to complete second decade of 21st century, who should be nationalist and integrated approach, according to the Swami Vivekananda. Then the second panelist was Sri Indu Kumar Pandeji. Indu Kumar Pandeji stated that all the things interconnected, as for Atharva Veda, he said that Stockholm Conference as international environmental issues was marked turning point to focus on our limited natural capital, and it is the prudent how to use that resources in prudent manner so that next generation, our future generation, will access that also. And the next panelist was Mr. Amar Kumar Jain, is the additional director of IIP. He pointed out few things, how to use the technology in health sector so that our health sector will be improved, to increase road connectivity. And the last point was to reuse plastic waste for preparing the biodiesels. So he mainly focused in 3 points. Then next, Mr. Brijmohan Rathod ji, Chief Policy Advisor from IC Mode. He was focused on basically 3 points, restoring springs, because there is also, in Himalaya, the water resources are very significant, depend upon how to save the water, to restoring the springs, augmenting the rivers, and taking action to control the pollution was the third point he described. Then Sri Bharat Junjunwala, environmentalist, he focused on 3 points. One is agriculture sector, kaise krishi ko hum samruddh kare, manufacturing sector, Himalaya mein kaise manufacturing sector ko laaye. Third tha unka point ki service sector ko bhi zor diya jaye. To uske baad inaugural session tha, CM saab the usme, jisme ki hamare jo saath mein jo panelist the, Sri Suresh Gerralwa ji, Director General of ICOFERA, Sri Amar Kumar Jain ji, Additional General IIP, Sri Prakash Sharma, Chief Finance Officer NSDC, and Sri Brijmohan Rathod ji and Seva International ke Secretary, dono session mein the, Shyam Parinde ji. Trivendram Singh, Honorable CM saab ne unki pure जो उनका स्पीच था उसमें स्टेट गवर्नमेंट क्या क्या काम कर रहे हैं, स्टेट में क्या क्या डेवलपमेंट कदम उठा रहे हैं, उस चीज़ के ऊपर फोकस किए थे. उनका कुछ पॉइंट मैं बता रहा हूँ. उन्होंने एक अच्छा चीज़ बताया थे कि हमने गांव में एक रूरल ग्रोथ सेंटर जो कि अभी हम ओपन कर रहे हैं. अभी उनका प्लान है 670 रूरल ग्रोथ सेंटर ओपन करना है हर एक गाँव में, कम्युनिटी के साथ, कम्युनिटी को नीड को फुलफिल करने के लिए ये रूरल ग्रोथ सेंटर बनेगा. इसके बाद उन्होंने फोकस किए थे कि टेली मेडिसिन, टेली रेडियोलॉजी एंड टेली पैथोलॉजी, खास करके हेल्थ सेक्टर को इम्प्रूव करने के लिए, इम्प्रूविंग लोकल डिमांड्स, लोकल नीड्स,
जो भी यहाँ पर उत्तराखंड में बन रहा है उसका कैसे वैल्यू एडिशन हो, उत्तराखंड में ही उसका प्रोड्यूस हो, तो वो लोकल चीज़ के ऊपर ध्यान दे रहे थे। उसके बाद खास करके उन्होंने बताया कि जो हमारा लोकल प्रोड्यूस ब्रास है और उसके बाद ब्राह्मी है, अमला है, इसका कैसे वैल्यू एडिशन किया जाए, उसके ऊपर उन्होंने पॉइंट आउट किए थे। और एक चीज़ उन्होंने सजेशन मांगा थे कि जो नीति वैली है, नीति वैली में कैसे टूरिस्ट को बढ़ाया जाए, चार धाम के साथ साथ नीति वैली प्लस माना बॉर्डर में, तो ये सब एरिया में टूरिस्ट को बढ़ाने के लिए अगर आपके पास कोई सजेशन है तो यू आर मोस्ट वेलकम इन्होंने। तो उसके बाद हमारा फर्स्ट सेशन था एग्रीकल्चर के ऊपर, जिसमें कि मेनली डॉक्टर एस पी एस बेनियाल जी थे और ये एशियन एग्री हिस्ट्री फाउंडेशन से हैं। उन्होंने पॉइंट आउट किए थे कि स्टेट गवर्नमेंट की सपोर्ट जरूरी है, कोई भी चीज़ को अगर इंटेंसिफाई करना है, पॉपुलराइज करना है, तो हमें स्टेट गवर्नमेंट की मदद चाहिए। इसके अलावा स्मॉल फार्मर्स को कैसे उनको इम्पोर्टेंस दिया जाए और ट्रेडिशनल, खास करके जितने सारे ट्रेडिशनल डाइवर्सिटी एक्टिविटी है एग्रीकल्चर में, उसको भी इम्पोर्टेंस दिया जाए और हर एक चीज़ में सस्टेनेबिलिटी प्रायोरिटी होना चाहिए, ये उनका था। उसके बाद तो विजय स्वामी जी का पॉइंट था कि अफॉरेस्टेशन को बढ़ाया जाए, मतलब हमें प्लांटेशन को बढ़ाया जाए और हॉर्टिकल्चर एक्टिविटी को बढ़ाया जाए। प्लांटेशन का साथ जो उसके आर्जेनिंग एरिया है, जो लोग कम्युनिटी जिसमें प्लांटेशन के ऊपर निर्भर है, उनको भी इसमें सहयोग में लिया जाए। रोड साइड में प्लांटेशन को बढ़ाया जाए। स्ट्रेंथनिंग एंड बेटरिंग एम्पावरिंग द विलेज कम्युनिटी को सशक्तकरण किया जाए। इसके साथ हमारा दूसरा सेशन था टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन, जिसमें कि श्री सुनील परीख जी ने कुछ पॉइंट उन्होंने पॉइंट आउट किए थे कि फॉर्मेशन ऑफ फार्मर्स ग्रुप होना चाहिए, जनरेशन ऑफ टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी बैकस्टॉपिंग, लिंकेज विथ इंडस्ट्री के साथ लिंकेज होना चाहिए, यूटिलाइजेशन ऑफ एवरी पार्ट। उसके बाद महेंद्र दत्त जी थे, महेंद्र जी दत्त जी का उन्होंने शेयर किया था कि एग्रीकल्चर इनोवेशन, उमेंद्र दत्त जी इनका फोकस था मेनली एग्रीकल्चर इनोवेशन फॉर सेल्फ सस्टेनिंग एग्रीकल्चर, कैसे इनोवेशन लाए। और उन्होंने एक अच्छा बात बोले थे कि वुमेन पोजेस सब स्किल्स टू बी इम्पोर्टेड होलिस्टिक डेवलपमेंट, कि हमें द्वारा जो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर है उसको हमें इम्पोर्टेंस देना चाहिए। उसके बाद हमारा थर्ड सेशन था वुमेन, जिसमें कि क्षमा मैत्री जी मैडम यहाँ बैठे हैं, वो उसमें प्रिजाइडिंग कर रहे थे। और पैनलिस्ट का ओवरऑल डिस्कशन था कि सुरेखा देवी जी एक पैनलिस्ट थे, उन्होंने चिपको मूवमेंट का जो वो बात उठाए थे कि गौरी देवी कैसे हाईलाइट हुई। उसके बाद डॉक्टर पांडे जी थे, वो निवेदिता, सिस्टर निवेदिता जो विवेकानंद, उनका जो उत्तराखंड में जब विजिट किए, जो जो अपने किताब में लिखे हैं डायरी में, उस चीज़ को उन्होंने उसमें डिस्क्राइब किए। उसके बाद सुनीता कश्यप जी अपना अनुभव को शेयर किए, उन्होंने एक समूह के साथ जो एक एनजीओ के साथ जुड़े हैं और समूह में का काम को कैसे उत्तराखंड में काम कर रहे हैं उसके बारे में बताया। फोर्थ सेशन था हमारा हेल्थ में डॉक्टर ओपी भट्ट जी थे, जिन्होंने आर पी भट्ट जी जिन्होंने उत्तराखंड का हेल्थ सिस्टम, खास करके गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को कैसे इम्प्रूवमेंट लाना है, उस चीज़ के ऊपर बहुत सारे चीज़ रखे थे। उसके साथ हमारे पैनलिस्ट में था पद्मा गुरमित जी ने बताया कि रिमोटेस्ट एरिया में कैसे हम हेल्थ सर्विसेज पहुंचा रहे हैं, खास करके अरुणाचल वगैरह और अदर स्टेट में भी। उसके साथ हमारा पैनलिस्ट दूसरे थे अनूप शर्मा जी, तो उन्होंने भी करुणा ट्रस्ट और आरोही दोनों ट्रस्ट के ऊपर किए थे कि एक्सेसिबल, अफोर्डेबल एंड अवेयरनेस कैसे हम हेल्थ केयर सर्विसेज खास करके रिमोट एरिया में दे रहे हैं। और उन्होंने एक अच्छा चीज़ बताया था कि हर एक पीएससी को उन्होंने अडॉप्ट कर रहे हैं, जो पीएससी थोड़ा कमज़ोर है उनको अडॉप्ट कर रहे हैं 5-10 साल के लिए, जिससे कि उसमें सुधार लाते हैं। इसके बाद हमारा सेशन था आज का सेशन, पहला सेशन वाटर के ऊपर। ए पी डिमरी जी ने बोले कि क्लाइमेट चेंज मानसून अफेक्टिंग वाटर सप्लाई, फॉरेस्ट्री पॉन्ड एंड वाटर शेड रीजनरेशन बाय सीबीओज एक्सपीरियंसिंग शेयर्ड बाय सच्चिदानंद भारती जी। एंड थर्ड पैनलिस्ट थे श्री चंद्रा कुमार सिंह, शेयर्ड हिज एक्सपीरियंस थ्रू रिसर्च
on arsenic poisoning in the Ganga water and social impact. Uske baad second session hamara tha protecting and promoting the diverse flora and fauna and need iska importance. Uske upar Arun Jugran ji ne bataya ki medicinal plant kaisa hamara zaruri hai Himalaya ke liye aur iska impact livelihood ke upar kitni nirbhar kar raha hai. और दूसरे बात डॉक्टर लक रावत थे, उन्होंने 20 टेक्नोलॉजी के बारे में बताए, 20 टेक्नोलॉजी को लाइवलीहुड को कैसे सपोर्ट करेगा. और उसके बाद श्री प्रदीप मेहता जी थे जिन्होंने बायो कंजर्वेशन बायो डाइवर्सिटी एक्ट और उसकी नेसेसिटी रिक्वायरमेंट ऑफ सर्टिफिकेशन फॉर बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स ऑफ उत्तराखंड उसके ऊपर उन्होंने ध्यान दिया. उसके बाद डॉक्टर एन पुरोहित स्पोकन लास्ट वेराइटीज ऑफ उत्तराखंड, उत्तराखंड में जो जो वेराइटीज एग्रीकल्चर हो रहा है उसको कैसे हम इम्प्रूव लाए उसके ऊपर बात किए थे. थर्ड सेशन था हमारा टूरिज्म, टूरिज्म में खास करके ये फोकस हुआ कि इको टूरिज्म को हमें बढ़ाना है, उसके साथ साथ होम स्टे का भी बढ़ाना है, होम स्टे में महिलाओं का भी योगदान रहे. ये सारे सेशन को लेके जो दो दिन का हमारा चला तो विस्तार रूप से बहुत सारे चीज़ निकल कर आया जो कि हमें भी आगे समझने के लिए ये चीज़ कि आगे हम अपना सकते हैं इस स्टेट में और हमारे जितने सारे यहाँ पर पार्टिसिपेंट हैं उनको भी ये चीज़ सीखने को मिला. खास करके एक चीज़ और नोटिस हुआ कि पहला दिन पैनल डिस्कशन में मैंने एक चीज़ मुझे एक चीज़ आया कि सभी पैनलिस्ट एक चीज़ बता रहे थे कि वाटर रिसोर्स को कैसे हम स्ट्रेंथन करें, लिस्ट रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो, जो स्प्रिंग सूखा है उसको कैसे हम रिचार्ज करें. इस चीज़ के ऊपर सीएम साहब भी जोर दिए, बाकी पैनलिस्ट भी जोर दिए. थैंक यू.